राजस्थान से पूनम जी, स्वागत है आपका। हेलो। हाँ हेलो मैम। हाँ जी बोलिए। मैम मेरे पति को ना सूखी खांसी हो रही है। कब से हो रही है? 10 दिन हो गया उनको सूखी खांसी आ रही है। उम्र क्या है उनकी? 40 वर्ष। ठीक है। तो देखिए, पतिदेव को आप खुद एक दवा बना के दें। देखिए, हमारे किचन में गरम मसालों में एक चीज़ पाई जाती है जिसे हम कहते हैं पीपलें। पीपलें 1 या 1.5 इंच की, 1.25 इंच की होती हैं, जो गरम मसालों में पाई जाती हैं। और आपको ज़रूर मालूम होगा। अगर आपको नहीं मालूम तो सर्च भी कर सकते हैं फ़ोन पे, पीपलें क्या होती हैं, तो आप समझ जाएंगे। जैसे आपकी उम्र इतनी कम है, अगर आप बड़ी उम्र की होती तो फ़ौरन समझ जाती। फिर भी पीपलें आप लिख लीजिए, लंबी होती हैं। ये आधी पीपल रोज़ाना तोड़ के उनको मुंह में दीजिए कि ये आप चूसते रहिए, चबाते रहिए। और वो थोड़ी देर में चूस के चबा के खा लेंगे। फिर 1 गिलास गर्म पानी दीजिए। ऐसा रात को भी करिए और 5 बार गर्म पानी पिलाइए उनको। बहुत आसान और सस्ता नुस्खा है, आप ये करके देखें, आपके पति को फ़ायदा होना मुमकिन है। जी।